हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटी एंड लाइफस्टाइल। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ होम रेमेडीज़ कफ एंड कोल्ड के लिए। होपफुली गाइस आपको वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा एंड चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो गाइस सर्दियों के मौसम में हमें ड्राई खांसी कई लोगों को परेशान करती है। खांसी के कारण कई बार हमें रात में नींद भी नहीं आती। ऐसे में अगर आपको भी सूखी खांसी आ रही है और दवाएँ भी कोई असर नहीं कर रही हैं, तो गाइस आप भी इस होम रेमेडीज़ का यूज़ कर सकते हो।